ये जी टीपू बर्गर कराची कोट बेसन। शानदार किस्म की कबाब तैयार हो रही है, क्या बात है। टीपू बर्गर है। कौन बराबर ये चार लगाना क्या बात है।
लियो दो। इलेक्ट्रिक पीस में प्लेट में चाहिए। అంటే అతను బాగా రేట్లు अरे शामी प्लेट ही है उसके अलावा सादा बात है। ये बेटा शामी प्लेट में हो रहा है पार्सल हो। चलो मानी बोल रहा है ना। हां चलो मानी बोल रहा है। ये रहा वैन भागो ले है ना तेरे को शामी प्लेट है सेट की शामी प्लेट शामी प्लेट में शामी किसको रे शामी मेरा शामी प्लेट है शामी तेरे के